महंत श्री राजेंद्र दास तपोभूमि जटेला धाम स्वामी नित्यानंद महाराज की तपोभूमि जटेला धाम के महंत राजेंद्र दास ने जानकारी देते हुए बताया कि हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी 9 अक्टूबर को शरद पूर्णिमा की रात्रि के समय चंद्रमा की रोशनी में विभिन्न प्रकार की जड़ी बूटियों से निर्मित दमा नजला खांसी की दवाई निःशुल्क वितरित की जाएगी है। पिछले वर्ष 14,000 दमा नजला तथा पुरानी खांसी से पीड़ित व्यक्तियों ने खीर रूपी अमृत दवा का सेवन किया था। उन्होंने बताया कि 2019-20 में 45-46 हजार आदमियों ने इस दवा का सेवन किया था, किंतु 2020 के अंत में कोरोना वायरस महामारी ने दुनिया भर के देशों में अपना विनाशकारी प्रकोप फैला दिया था। उस समय सरकार की गाइडलाइंस का अनुसरण करते हुए जटेला धाम फाउंडेशन के तत्वाधान में 2021 में 14,000 दमा नजला के पीड़ित व्यक्तियों ने ही दवाई का सेवन किया था। भारतवर्ष में शरद पूर्णिमा के दिन चावल रख के, खीर रख के, चंद्रमा की खुली रोशनी में दवाई दी जाती है, लेकिन तपोभूमि जटेला धाम में औषधियों के द्वारा खीर तैयार की जाती है, जो हरियाणा ही नहीं, हिमालय की, सतपुड़ा की, भारत की कई जगह की जड़ी बूटियों को इकट्ठा करके यह दवाई तैयार की जाती है। और कई वर्षों से आश्रम में ये दवाइयाँ दी जा रही है। कम से कम कई लाख लोग आश्रम की दवाई ले चुके हैं। और ध्यान रहे 80% इस दवाई का रिजल्ट भी है। और निःशुल्क दवाई है, फ्री दवाई है, दवाई का कोई भी चार्ज नहीं होगा। पिछली दफ़ा 14,000 टोकन हमारे पास दवाई लेने वालों के थे, और उसके अलावा और भी संगत थी। तकरीबन 20 से 25 हजार आदमी रात्रि को थे, और अब की बार टोकन 14,000 से ज़्यादा जाने की संभावनाएं है। और इस दवाई को साल में एक ही बार दिया जाता है। और मैं चाहता हूँ दमा, नज़ला, जुखाम, खांसी आदि के जो भी परेशान रोगी है, एक बार तपोभूमि जटेला धाम जरूर आए और इस दवाई को लें, क्योंकि ये दवाई आपके जीवन को संवार सकती है। इस दवाई के बड़े अच्छे रिजल्ट होने के साथ साथ किसी भी प्रकार का साइड इफ़ेक्ट नहीं है।